हेलो भाई नमस्कार। तो आज आम देखा द्विघात समीकरण पेज नंबर 33 और 34 आम जो एक्सरसाइज 2A अच्छी तो ताको आम बर्तमान करवा। तो आगु आम 11 नंबर पर्यंत सारी तो आज आम देखा 12 नंबर टू आम स्टार्ट करवा। तो ये जगह देख देख जो कौन ना मुझे लिखी लिखी नौ तुम्हें खातार सेमती लिखी लिखी कर अंक कसी कसी जाओ जहाँफल कौन हम तुम बुझे सुविधा हे। तो ये जगह देखिए कौन जदि 5x² + 17x + 6 = 0 समीकरण मूलदेह आल्फा और बीटा हुए तेज 1/α² + 1/β² मूल्य निरूपण कर। तो ये जगह देखा ए के फाइव बी के बी इज क्वाल टू तुम 17 एवं सी के सी इज क्वाल टू सिक्स है। तो सेम रूल बार क्या आल्फा प्लस बीटा के आल्फा प्लस बीटा जो आम पाइबा ना माइनस बी बाय तेणुक ना -17/5 तापर बाहर के बाद अल्फा बीटा इज इक्वल टू के हम ना सी बाय तो सी जगह पाइले के 6 × 5 के पाइले 5 है। तेणुक आम बाहर के बाद बर्तमान 1/α² + 1/β² प्लस आगे के गला ना α² β² है। तेनालीराम ये हरले के हम तो मैं तुझे α² β² बाय के α² हरले के α² कटला तेनालीर आम पाइले के β² कितने पाइले β² + एपटे के α² β² को β² हरले के α² α² × 1 = α² तेणुक आम पाइले भावनी जे α² + β² तो α² + β² जो आम के लिखिपर ना a + b² - 2ab तेनालीरि भाव में लिखिपर ना α + β² - 2αβ बाय के ना α β² α² β² अर्थ कौन α + β² अरे ये जगह कह जोड़ा जे तुम दे जगह जोड़ा देजी कहली α² + β² β² + α² आम लिखिपरवा α² + β² तार जे के ना α² + β² α² + β² जो के लिखिपरवा ना a + b² - 2ab ठीक अच्छे तेणु α² + β² जगह आम इतनी लिखिपरवा। तापर देखा सामान के हम ना α + β जो पाई ना -17/5 एति होल स्क्वायर -2 × α β के पाइज ना 6/5 बाय के α β पाइज 6/5 होल स्क्वायर ये तुम पाइज। तो ये आम कौन लिख पार्बा ना सोना में लिख पार्बा -17/5 होल स्क्वायर बाय के 6/5 होल स्क्वायर माइनस के छदुगुण के 12/5 बाय के 6/5 होल स्क्वायर तेनाली आगे काटिले के हम ना ये लिखी सल समस्ते नेक्स्ट देखा आम सामने आम आगे लिखिपरवा के -17/5 बाय के 6/5 कौन होल स्क्वायर माइनस ये के 12/5 इंटु के हम ये के ना इंटु ये के 36/5 होल स्क्वायर के 36/25 हरण देने कौन हम उल्टी जीव तेणुक आम लिखिपरवा 25/36 पाँच काटिले 5×5 = 25 आठ मध्य के हम 36 है। ये देखा के आम बंधन भर लिखिपर -17/5 इंटु के 5/6 एतिक होल स्क्वायर है माइनस के 5/3 देख 5×5 कटला इज इक्वल टू तुम पाइल के -17/ -17/6 होल स्क्वायर माइनस के 5/3 है। तेणु से आम के लिखिपरवा
ମୁଁ ଏଇ ଜାଗାରେ ପୁଣି ଲେଖିଦେଉଛି ଟିକେ, ମୋ ଜାଗା ବର୍ତ୍ତମାନ ନାହିଁ, ତେଣୁକରି ଏଇ ଜାଗା ଲେଖିଦେଉଛି 17ର ସ୍କୋୟାର କେତେ ହେଉଛି ତୁମର ନା 289 ବାଏ କେତେ ହେଲା ବାଏ 36 ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଲା 289 ବାଏ କେତେ 36 ମାଇନସ୍ କେତେ 5/3 ତ ଏତିକିର ଲସାଗ କେତେ ଗଲା ନା 36 36 ହେଲେ 36 ହେଲା 299 ମାଇନସ୍ 36କୁ 3ରେ ହେଲେ କେତେ ବାର ବାର ପଞ୍ଚ କେତେ 60 ହେଲା ସେମାନେ ଆମେ କେତେ ପାଇଲେ ନା 229/60 299ରୁ 60 ହେଲେ କେତେ ହେବ 229 କେତେ 60 ତ ଏତିକି ହେଲା ଆମର ଆନ୍ସର୍ ହେଲା। ମୁଁ ଯଦି କରିକରି ନେଉଛି ତୁମେ ମଧ୍ୟ ସେତିକି କରିକରି ନିଅ ଯାହାଫଳରେ ତୁମର ବୁଝିବାରେ ସୁବିଧା ହେବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତୁମେ ମଧ୍ୟ ଖାତା ପେନ୍ ଧରିକି କରିକରି ନିଅ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା, ନେକ୍ସଟ କହିଛି ଦେଖ, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 8x ପ୍ଲସ 16p ଇକ୍ୱାଲ୍ 0 ସମୀକରଣ ମୂଳ ଆଲଫା ବିଟା ହେଲେ ଆଲଫା ବିଟା ବାଏ ଆଲଫା ପ୍ଲସ ବିଟା ପରିପ୍ରକାଶକୁ ପି ମାଧ୍ୟମରେ ପ୍ରକାଶ କର। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଏ କେତେ, ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 1, ବି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ମାଇନସ୍ 8, ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ 16p। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏଇ ଜାଗାରେ ଦେଖିବା ଆମେ ଆଲଫା ପ୍ଲସ ବିଟା କେତେ, ଆଲଫା ପ୍ଲସ ବିଟା କେତେ ହେବ ମାଇନସ୍ ପି ବାଏ, ତେଣୁକରି ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ 8 ବାଏ କେତେ 1 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ପାଇଲ 8, ଆଲଫା ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ପାଇଲ ସି ବାଏ, ତେଣୁକରି କେତେ ପାଇଲ 16p ବାଏ ହେଲା 1 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 16p ହେଲା। ତେଣୁକରି ଆମକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ କହିଛି ଆଲଫା ବିଟା ବାଏ କେତେ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଯେ କେତେ, ତେଣୁକରି ଆମେ ପାଇଲେ କେତେ ଆଲଫା ବିଟା ଯେ ପାଇଛି 16p ବାଏ କେତେ ପାଇବା ନା 8 ହେଲେ 8 2 ଗୁଣେ କେତେ ସୁଫଳ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଆନ୍ସର୍ ତୁମର ହେଲା 2p ହେଲା। ଏତିକି ହେଲା ଆନ୍ସର୍। ମୁଁ ଯଦି କରିକରି ନେଉଛି ତୁମେ ମଧ୍ୟ ଖାତାରେ ସେତିକି ଅଙ୍କ କଷି କଷି ନିଅ ଯାହାଫଳରେ ତୁମ ବୁଝିବାଟା ଆଉ ଟିକେ ସୁବିଧା ହୋଇପାରିବ। ତାପରେ ଦେଖିବା ଦେଇ ଦେଖ ଯେ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 2×5+2m ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ 3×7+10m ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0 ସମୀକରଣ ମୂଳଦୟ ଏକ ଅଭିନ୍ନ ହୁଏ ତେବେ ଏମ୍ର ମୂଲ୍ୟ ନିରୂପଣ କର। ଯଦି ସମୀକରଣ ମୂଳଦୟ ଏକ ଅଭିନ୍ନ ହୁଏ ତେବେ ଆମର କେତେ ହେବ ନା ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 4ac ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ତ ଦେଖିବା ଏ ଜାଗାରେ ଏ କେତେ, ଏ ହେଲା 1, ବି କେତେ, ବି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ 2×5+2m ଓ ସି କେତେ 3×7+10m। ତ ଆମର ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 4ac ଏ ଫର୍ମାଟରେ ପକାଇଲେ କରିପାରିବା ନା ମାଇନସ୍ 2×5+2m ଏତିକିରୁ କ'ଣ ନା ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ କେତେ 4×1×c, ସି କେତେ ନା 3×7+10m ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଲା ତୁମର 0। ତ ଏତିକି ଲେଖିଲେ ଆମେ ପାଇବା କେତେ ନା ଇନ୍ଫ୍ଲେ ଦାଟ ପାଇବା ମାଇନସ୍ 2ର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର କେତେ 4×5+2mର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ କେତେ 4×1×3×7+10m ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ତ ମୁଁ ଯେତିକି କଷି କଷି ନେଉଛି ତୁମେ ମଧ୍ୟ ଖାତାରେ ସେତିକି କଷି କଷି ନିଅ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା ଇନ୍ଫ୍ଲେ ଦାଟ କେତେ ହେବ ନା ତ ଉଭ ପାର୍ଶ୍ୱରୁ ଯଦି ଆମେ 4 କମନ୍ ନେଇଯିବା, ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଉଭ ପାର୍ଶ୍ୱ ଯଦି ଆମେ 4 କମନ୍ ନେଇଯିବା ଠିକ୍ ଅଛି ଥାଉ ସେତିକି ଆମେ 4×5ର ବର୍ଗ କେତେ ମାନେ 5+2mର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ 2ab ପ୍ଲସ୍ କେତେ ବି ସ୍କୋୟାର ହେଲେ କେତେ ହେବ 2mର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ କେତେ 3 କେତେ ହେଲା ତୁମର ମାଇନସ୍ କେତେ ହେବ 3 12 12×7+10m ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ହେଲା 0। ଇନ୍ଫ୍ଲେ ଦାଟ ଆକୁ ଗଣିଲେ କେତେ ହେବ 100+ ଏ କେତେ ହେଉଛି 4×5 20m, 20×4 ଯେ କେତେ ହେବ 80m ହେଲା, ପ୍ଲସ୍ କେତେ ହେବ 2m ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ବୋଲେ କେତେ ହେଉଛି 4m ସ୍କୋୟାର ହେଇଥିଲା ହେଲେ ଇଣ୍ଟୁ 4 କେତେ ହେବ 16m ସ୍କୋୟାର ଦେଖ ଏଇଟା 252 5 ଗୁଣେ 10 ଦୁଇ ଗୁଣେ କେତେ ହେବ 20m, ଏତିକ ଗୁଣାଗୁଣି କଲେ କେତେ ହେବ 20m ହେବ, ଏତିକ କେତେ ହେବ ନା 4m ସ୍କୋୟାର। ତ ବନ୍ଧୁ ଆମେ ଯେତେ ଗୁଣନ୍ତି 4×25 ଗୁଣିଲେ କେତେ ପାଇଲେ 100, ତାପରେ 4କୁ ଦେଖ 20ରେ ଗୁଣିଲେ କେତେ ହେବ 80m, 20mରେ ଗୁଣିଲେ ତାପରେ 4m ସ୍କୋୟାରରେ ଗୁଣିଲେ କେତେ ହେବ 16m ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 12 କେତେ 84 ମାଇନସ୍ 12 କେତେ 120m ହେଲା।
इज इक्वल टू तुम कहते पाइल जीरो। तो आपको गुणागुणी कले आम के पाइबा ना 16 एम स्क्वायर तापर के पाइबा ना 80 एम माइनस 120 एम के हम माइनस 40 एम ताप 100 माइनस 84 प्लस के हम प्लस 16 इज इक्वल टू जीरो। तो आम जदि कमन नहीं जावा 8 कमन नहीं जावा 8 कमन ना के हम ना 8 दुगुण 16 तेणुक 2 एम स्क्वायर माइनस 8 × 8 = 40 तेणुक के पाइले ना 5 एम प्लस के पाइल 16 को 8 रहा के 2 इज इक्वल टू है जीरो। दैट 8 टाइप गुणी जी एपटे कौन हम हरिहब तेणुक आम पाइले के बर्तमान ना 2 एम स्क्वायर माइनस 5 एम प्लस 2 इज इक्वल टू जीरो। तो आपको उत्पादीकरण कले आम के पाइबा ना गुणिले 4 मिसेले माइनस 5 तेणुक आम पाइले के 2 एम स्क्वायर माइनस 4 एम माइनस एम प्लस 2 इज इक्वल टू जीरो। इनफ्राट 2 एम कमन गले के पाइबा ना 2 एम कमन गले एम माइनस 2 2 एम इंटू एम जे 2 एम स्क्वायर माइनस 4 एम तापर माइनस 1 कमन गले के पाइबा ना एम माइनस 2 इज इक्वल टू जीरो। तो नेक्स्ट देखा इनफ्राट 2 एम माइनस 1 इंटू के 2 एम माइनस 1 इंटू एम माइनस 2 इज इक्वल टू है जीरो। तो इम्प्लाई दैट 2m माइनस 1 इज इक्वल टू जीरो बा m माइनस 2 इज इक्वल टू जीरो। इम्प्लाई दैट 2m इज इक्वल टू 1 बा m इज इक्वल टू कहते पहले 2। इम्प्लाई दैट m इज इक्वल टू कहते पहले 1 बाय 2 बा m इज इक्वल टू 2 है ना। एणु m रो मान अतएव लिखि देबो अतएव m रो मान 1 बाय 2 ओ टू ये है। तो मुझे तुम मत से नब जहाँ तुम बुझाटा सहज हो पार से तुम अंक खसी खसी नि। नेक्स्ट देखा देख कौन दे जाऊ कि जदि ए इज इक्वल टू बी इक्वल टू सी हुए तेज प्रमाण कर जे एक्स माइनस ए इंटु एक्स माइनस बी एक्स माइनस बी इंटु एक्स माइनस सी एक्स माइनस सी इंटु एक्स माइनस ए इज इक्वल टू जीरो र मूलतः वास्तव एवं एक अभिन्न है। तेणुक आम पाइले कौन एक अभिन्न है तेणुक एक लिखिद तो कैसे पाइले आम एक्स माइनस ए इंटु एक्स माइनस बी प्लस एक्स माइनस बी इंटु एक्स माइनस सी प्लस के एक्स माइनस सी इंटु एक्स माइनस ए इज इक्वल टू जीरो। इम्प्लाई दैट तुम कौन कर ना आपको गुण दि तो गुण दे के पाइबा आम ना एक्स स्क्वायर माइनस बी एक्स माइनस ए एक्स प्लस एफ है एक्स स्क्वायर माइनस ए एक्स माइनस बी एक्स प्लस एफ तापर आपको गुण के एक्स स्क्वायर माइनस ये दुटा बहुत गुण एक्स इंटु एक्स एक्स स्क्वायर माइनस सी एक्स तापर के माइनस बी एक्स प्लस बी सी प्लस ये दुटा बंधनी को गुणले आम के पाइबा ना एक्स स्क्वायर मुझे जी कर तुम्हें मत खात से नि है। तो एक्स स्क्वायर माइनस ए एक्स माइनस के हम सी एक्स प्लस ए सी इज इक्वल टू है तुम जीरो। इम्प्लाई दैट आम के पाइले ना एक मिसाई देवा जदि देख एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर है तेणुक आम पाइले के एक्स स्क्वायर माइनस एक्स आउ गए एक्स एक्स है माइनस टू एक्स माइनस के टू बी एक्स माइनस टू एक्स माइनस टू बी एक्स तापर माइनस के टू सी एक्स प्लस के बी प्लस बी सी प्लस एस सी इज इक्वल टू कहते पाइल जीरो। इम्प्लाई दैट तो बर्तमान के पाइब ना थ्री एक्स स्क्वायर माइनस टू कमन गले टू टू एक्स जब कमन हो जा टू इंटु ए प्लस बी प्लस सी इंटु के हम एक्स प्लस के ना ए बी प्लस बी सी
प्लस सी मैं सी बे सी लिख पारे इज इक्वल टू जीरो तेनालीराम इक्वेशन तो ये देख कौन कही ना समीकरण बीजोदय कौन देख अतव समीकरण बीजोदय कौन एक अभिन्न कौन कही समीकरण बीजोदय एक अभिन्न एक अभिन्न हेल्ले कौन हम ना बी स्क्वायर माइनस फोर एस इज इक्वल टू जीरो हाँ दरकार है आम लिखिपर एक आभिन्न है तेणुकर आम लिखिपर जो बी स्क्वायर माइनस तो एक अभिन्न हाँपाई बी स्क्वायर माइनस फोर एस इज इक्वल टू जीरो हाँ दरकार तेणु ये जगह बी के पाइल ना माइनस टू इंटु ए प्लस बी प्लस सी एक होल स्क्वायर है माइनस फोर इंटु ए कैसे पाइल थ्री इंटु सी के पाइल ना ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए इज इक्वल टू के जीरो ये पाइल तुम्हें तो ये गुणागुण कले आम के पाइबा फोर इंटु ए प्लस बी प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस के फोर इंटु थ्री इंटु ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए इज इक्वल टू के जीरो तो पार्श्वर जब आम फोर कमन नहीं जावा तो इन प्रदार के पटे पड़ा के ना ए प्लस बी प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस के थ्री इंटु ए पी प्लस बी सी प्लस सी ए इज इक्वल टू जीरो देख ए दुईटा को फोर आम कमन नहीं पार्बा एपट फोरटा तार्थ पुणी एपटे गले कौन होपटे गले फोर हो तेणुकर आम ये पाइले कौन पाइले ना ए प्लस बी प्लस सी रोल स्क्वायर ये जगह जब आम कमन गला मैंने जगह कमन जी भारी फोर है तो आर पटे गले भारी कमन आर पटे ये फोरटा पुणी तार्थ फोर अच्छे एटे फोर अच्छे तो ये दुईटे फोरटा कमन गला ना ना फोरटा एपटे गुण होपटे गले कौन हो हरी हो तेणु फोरटा कटिज तेणुक डायरेक्ट से स्टेपटा काटिदेक डायरेक्ट फोरटा को काटिदे बुझीला तो बर्तमान आम लिखिपर तेणु आम पाइले के बर्तमान ए प्लस बी प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस थ्री इंटु ए बी प्लस बी सी प्लस सी इज इक्वल टू जीरो है तेणुक तो ये लिख सर नेक्स्ट आम देखा तो इन प्रदाटा आम पाई कौन ना ए प्लस बी प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस के थ्री इंटु ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए इज इक्वल टू पाई जीरो इंप्रदाटे ये के ना ए प्लस बी प्लस सी रोल स्क्वायर जगह ना ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस के ना टू ए बी प्लस टू बी सी प्लस टू सी ए तो आपको बंधन खोल बंधन खोल कौन पाइबा आम माइनस थ्री ए बी माइनस थ्री बी सी माइनस के हम थ्री सी ए थ्री सी ए इज इक्वल टू के पाइल जीरो ब्रदर आपको ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर देख प्लस टू ए बी माइनस थ्री ए बी के हम माइनस ए बी माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए इज इक्वल टू जीरो ये पाइबा कारण देख प्लस टू बी सी माइनस थ्री ए बी सी इज इक्वल टू के पाइब माइनस बी सी हेल्ले बर्तमान आम कौन कर पारा ना इज इक्वल टू आम लिख पारा इज इक्वल टू आम लिखिपर एम प्रदार लिखिपर तो आम कौन कर पारा वन बै टू गुणमा मैंने वन बै टू गुणमा इंटु टू गुणमा सेम हम ना ना जहाँ अच्छे रहा देख मैंने स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए पी माइनस बी सी माइनस सी एला आम कौन कल मु दुई गुणली दुई हरली है सेम रहा ना ना जहाँ अच्छे रहा बुझिपाल तो तेणु इन प्लेजा टाइम लिखिपर ना हाफ इंटु ये केिखिपर ना टू ये दुईटा जब बंधन भितर गुणमा आम के ना टू ए स्क्वायर प्लस टू बी स्क्वायर प्लस टू सी स्क्वायर
माइनस के हम टू ए बी माइनस टू बी सी माइनस टू सी ए इम्प्ल दैट आम नेक्स्ट लिखिपर के टू ए स्क्वायर के लिखिपर ए स्क्वायर प्लस स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर प्लस टू बी स्क्वायर लिख पार बी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू सी स्क्वायर लिख पार सी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस के टू ए बी माइनस टू बी सी माइनस टू सी ए है इम्प्ल दैट आम लिख पार्बा हाफ इंटु के लिख पार्बा ये ना ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस के टू ए बी प्लस के देख नेक्स्ट लिख पार्ब तुम के ये गोटे गला नेक्स्ट लिख पार्ब तुम कौन ना बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस के टू बी सी तापर लिख पार्ब के ना सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस के टू सी ए है लिख पार्बा तो इम्प्ल दैट लिख पार्ब ना हाफ इंटु ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी के ए माइनस बी रोल स्क्वायर प्लस ये के बी माइनस सी रोल स्क्वायर प्लस के ना सी माइनस ए रोल स्क्वायर ये पहले आम तो ये आम तो आमको देख देख ऊपर देख दे कौन ना ए इज्कवाल टू बी इज्कवाल टू सी ठीक अच्छे कौन पाई ना ए इज्कवाल टू बी इज्कवाल टू सी तो इम्प्ल दैट इज्कवाल टू के आमर जीरो कौन पाई जीरो होगा इम्प्ल दैट इज्कवाल टू कौन हो इज्कवाल टू जीरो कौन पाई ना अतव ए इज्कवाल टू बी इज्कवाल टू सी तेणु आम प्रूव कर पार्बा जे तेणु लिख पार्ब अतव अतव लिख पार्ब अतव कौन लिख समीकरण बीजोदय एक अभिन्न अतव लिख जे समीकरण बीजोदय एक ओ कौन अभिन्न ठीक अच्छे तो नेक्स्ट टाइम देखा नेक्स्ट कौन कह जदि ए प्लस बी प्लस सी इज्कवाल टू जीरो हुए तेज प्रमाण कराए बी प्लस सी माइनस ए इंटु एक्स स्क्वायर सी प्लस ए माइनस बी इंटु एक्स ए प्लस बी प्लस माइनस सी इज्कवाल टू जीरो समीकरण बीजोदय कौन हम परिमेय हो तो समीकरण बीजोदय परिमेय हम जिते कौन ना तुम बहुत देख जिते बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी एक कौन हम ना पूर्ण एक पूर्ण वर्ग हम कौन हम पूर्ण वर्ग हम कौन हम एक पूर्ण वर्ग हम तेणुक आम लिखिपर ये जगह के लिखिपर ना बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी तो बी जगह के पाइल ना सी प्लस ए माइनस बी एतिक्र होल स्क्वायर बी स्क्वायर माइनस फोर इंटु ए के पाइल ना बी प्लस सी माइनस ए इंटु सी के पाइल इंटु सी पाइल ए प्लस बी माइनस सी है अतव आम आ जगह लिखिपर देख आम पाई कौन देख ये बचे दौर ए प्लस बी प्लस सी इज्कवाल टू जीरो पाई तो ए इज्कवाल टू के तेणुक आम लिखिपर सरी तो आम लिखिपर के सी प्लस ए इज्कवाल टू के माइनस बी बी प्लस सी इज्कवाल टू के माइनस ए किंबा तुम के पाइल ए प्लस बी इज्कवाल टू पाइब माइनस सी तो ये जदि आम प्रयोग करवा तो सी प्लस ए जगह आम के प्रयोग करवा तो माइनस बी रोल स्क्वायर माइनस के फोर इंटु बी प्लस सी के पाइज देख बी प्लस सी पाइज माइनस ए आम कौट पाई ये पाई है तेणु फोर इंटु बी प्लस सी के पाइज माइनस ए इंटु के पाइब ना ए प्लस बी माइनस सी तो ए प्लस बी जे के पाइज माइनस सी तेणुक माइनस सी माइनस सी तो इज इक्वल टू आम के पाइबा इज्कवाल टू माइनस बी के माइनस टू बी ठीक अच्छे कौन पाइल माइनस टू बी र होल स्क्वायर माइनस के फोर इंटु माइनस टू ए इंटु माइनस टू सी ये पाइल तो
तो कहल ना नहीं इज इक्वल टू के फोर बी स्क्वायर माइनस के माइनस ये के फोर इंटु टू चार चौ के सुहल सिक्सटीन एसी फोर बी स्क्वायर माइनस के पाइल सिक्सटीन एसी सामने आम जब फोर कमन गला के बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी है तो बी जे के लिखे आम माइनस बी तेणुक आम लिखिपर बर्तमान फोर इंटु के लिखिपर ना माइनस ए प्लस सी माइनस ए प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस के फोर ए सी है से लिखिपर बी स्क्वायर जगह के जे आर तार माइनस बी रोल स्क्वायर जगह बी स्क्वायर तह ना नहीं तेणु से बी जगह माइनस बी जगह आम के लिखिपर ना सी प्लस ए तो माइनस ए प्लस सी सी प्लस ए रोल स्क्वायर माइनस के फोर ए सी इज इक्वल टू आम जब फोर कमन गल भरी इज इक्वल टू आम पाइले के ए प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस के फोर तो बाहर अच्छी है तेणु फोर रही के प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस के तुम फोर ए सी एति पार सामने आम लिखिपर के ए प्लस सी रोल स्क्वायर माइनस फोर ए सी जे आम लिखिपर के इज इक्वल टू लिखिपर फोर इंटु ए माइनस सी रोल स्क्वायर कौन पर देख ए प्लस बी रोल स्क्वायर माइनस फोर ए बी सूत्र मन पक अष्टम गुड़ा अच्छे ए प्लस बी रोल स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज इक्वल टू हम ए माइनस सी रोल स्क्वायर इज इक्वल टू आम लिखिपर टू इंटु ए माइनस सी रू इंटु ए माइनस सी रो लिखिपर होल स्क्वायर तेणु समीकरण विजु तेणु आम लिखिपर अतव समीकरण विजुदय कौन है परिमेय अतव समीकरणटर विजुदय कौन है परिमेय नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा तो गोटे द्विघात समीकरण मूलदय समष्टि तीन एवं मूलदय वर्गर समष्टि है अंतरी हेले समीकरण टी निरूपण कर तेणु देख समीकरण मूलदय समष्टि तेणुक आल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू पाइल थ्री एवं मूलदय वर्गर समष्टि तार अर्थ जो आल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर इज इक्वल टू पाइल तुम कहते अंतरीश तेब समीकरण टी निरूपण कर आम लिखिपर आल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर जे के लिखिपर ना आल्फा प्लस बीटार होल स्क्वायर माइनस के टू आल्फा बीटा ये लिखिपर तो ये इज इक्वल टू तुम पाइज कहते अंतरीश सिंपल दैट तो तो जगह पाइपर आम तो आल्फा प्लस बीटा जगह पाइज तीन तेणु तीन स्क्वायर माइनस के टू आल्फा बीटा इज इक्वल टू है अंतरीश सिंपल दैट नाइन माइनस के टू आल्फा बीटा इज इक्वल टू है अंतरीश तो ये माइनस टू आल्फा बीटा अच्छे आरपटी गले टू आल्फा बीटा इज इक्वल टू हम नाइन माइनस के ट्वेंटी नाइन इज इक्वल टू माइनस ट्वेंटी इंफ्रा दैट आल्फा बीटा इज इक्वल टू हम के माइनस ट्वेंटी बै टू इज इक्वल टू है माइनस टेन बुझिपार तो तेणु से कही समीकरण टी निरूपण कर आम समीकरण सूत्र कौन ना एक्स स्क्वायर माइनस आल्फा प्लस बीटा एक्स प्लस आल्फा बीटा इज इक्वल टू हम के जीरो है तो तेणुक आम बर्तमान लिखिद समीकरण टी एक्स स्क्वायर माइनस आल्फा प्लस बीटा जगह पाइज थ्री तेणुक माइनस थ्री एक्स आल्फा बीटा जगह पाइज माइनस टेन तेणु माइनस टेन इज इक्वल टू जीरो बुझे तो तेणु ये पाइल एक्स स्क्वायर माइनस थ्री एक्स माइनस टेन इज इक्वल टू जीरो नेक्स्ट क्वेश्चन देखा नेक्स्ट कहे देख टू एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस टू इज इक्वल जीरो समीकरण मूल आल्फा बीटा हेले तुम्हें आल्फा बीटा हेले प्रमाण कर जे कौन क्वेश्चन लिखे प्रमाण कर जे आल्फा बाय बीटा प्लस केते बीटा बाय आल्फा प्लस केते फोर इंटु वन बाय आल्फा प्लस वन बाय बीटा प्लस केते टू आल्फा बीटा इज इक्वल टू बार एति बोली प्रूफ तुम्हें ये जगह देख ए इज इक्वल टू के टू बी इज इक्वल टू दे माइनस फोर सी इज इक्वल टू टू है तेणुक तुम ये जगह भेट पार जो आल्फा प्लस बीटा केल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू के माइनस बी बाय हम माइनस माइनस फोर बाय ए ठीक अच्छे तेणु ए के टू इज इक्वल टू पाइले फोर बाय टू इज इक्वल टू पाइल टू तापर पाइल के आल्फा बीटा इज इक्वल टू सी बाय ए इज इक्वल टू के पाइल ना टू बाय टू इज इक्वल टू वन बुझ पार तो ये गल
तो बर्तमान बाहर के क्वेश्चन टा बाहर कर बुझेगा तो तेणुक आम लिखवा बर्तमान एम प्लस एट लिखा दुटा लस के अल्फा बीटा गले के हरले के ना अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर प्लस फोर इंटू दुटा लस के गला अल्फा बीटा इज इक्वल टू के ना बीटा प्लस अल्फा प्लस के टू अल्फा बीटा तो आम फास्ट कौन करती ना एल एच एस पोटा लिखिदेव मैंने येटा लिखिदेव तापर ये द्वितीय लाइन है तो एम प्लस एट आम लिखिपर अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर जगह आम लिखिपर ना अल्फा प्लस बीटार होल स्क्वायर माइनस के टू अल्फा बीटा बाय के अल्फा बीटा प्लस के फोर इंटू आपको आम लिखिपर अल्फा प्लस बीटा बाय के अल्फा बीटा प्लस के टू अल्फा बीटा तो एम प्लस एट आपको जो सल्यूशन करवा आम पाइबा अल्फा प्लस बीटा के पाइज टू तेणुक टू रोल स्क्वायर माइनस के टू इंटु आलफाबेटा के पाइज वन है बाय के आलफाबेटा पाइज वन प्लस के फोर इंटु आलफा प्लस बीटा के पाइज टू बाय के वन प्लस टू इंटु के वाने फोर माइनस टू जगह टू प्लस चार गुण के आठ प्लस दुई इंटु एक जगह हम टू है तो कत पाए टू इज इक्वल टू आम पाइबा के आठ दुई दस दुई बार इज इक्वल टू आम पाइले के आर एच एस बुझिपाल तो समस्ते है उदाहरण डायरेक्ट क्वेश्चन दे बुझेगा नेक्स्ट जी आम नेक्स्ट कही जदि एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो समीकरण गोटे मूल अपटर चार गुण हुए तेज प्रमाण कर फोर बी स्क्वायर इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव एस सी तेणु देखा ये जगार ए इक्वल टू ए है बी इक्वल टू बी है सी इक्वल टू सी है तो अल्फा प्लस बीटा देखा अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू के माइनस बी बाय ए अल्फा बीटा इक्वल टू के पाइल सी बाय ए कौन कही ना गोटे अपटर कौन कही चार गुण तेणुक आम जो गोटे है अल्फा है आटा के फोर अल्फा तार ये है अल्फा ये है बीटा बुझिपाल तो है ना तेरे मूल धर समि के माइनस बी बाय इम्प्लेटा आम लिखिपर ए जगह के अल्फा प्लस फोर अल्फा इज इक्वल टू है माइनस बी बाय ए इम्प्लेटे फाइव अल्फा इज इक्वल टू है माइनस बी बाय ए इम्प्लेटे अल्फा इज इक्वल टू के माइनस बी बाय के फाइव ए तापर एक कोटी जीवा आम तो अल्फा इंटु फोर अल्फा इज इक्वल टू है सी बाय ए इम्प्लेटे फोर अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू है सी बाय ए इम्प्लेटे फोर इंटु अल्फा जगह आम पाई माइनस बी फाइव बी बाय फाइव ए रण होल स्क्वायर इज इक्वल टू है सी बाय ए इम्प्लेट फोर इंटु बी स्क्वायर बाय के ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर इज इक्वल टू है सी बाय ए इम्प्लेट आम पाइले के फोर बी स्क्वायर इज इक्वल टू सी बाय ए इंटु ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर तो ए कटिजी है ए स्क्वायर जो आम लिखिपर के स्क्वायर जो लिखिपर आम ना ए इंटु ए तो ए कटिगला तो एम प्लस आम पाइले के फोर बी स्क्वायर इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव ए सी है इज इक्वल टू अत लिखिपर इज इक्वल टू तुम कौन हो प्रूव है बुझिपाल तो तेणुक आम पाइले के फोर बी स्क्वायर इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव ए सी बोली आम कौन कले ना आम प्रूव कले नेक्स्ट क्वेश्चन देखा नेक्स्ट कौन कही जदि एक्स स्क्वायर माइनस पी एक्स प्लस क्यू इज्क्वल टू जीरो समीकरण गोटे मूल अपटर दुई गुण सेम टाइप कर टू पी स्क्वायर इज्क्वाल टू नाइन क्यू बोली प्रूव कर तो ये जगह देखा ए के एला वन बी के माइनस पी सी इज्क्वाल टू के क्यू ठीक अच्छे और गोटे अपटर दुई गुण तारे के गोटे अल्फा है आरटा के टू अल्फा तो इम्प्लेटे अल्फा प्लस बीटा इज्क्वाल टू है माइनस पी बाय तेणुक माइनस पी बाय वन इज्क्वाल टू खाली माइनस पी बाय इम्प्लेटे अल्फा प्लस टू अल्फा इज इक्वल टू माइनस पी इम्प्लेटे थ्री अल्फा इज इक्वल टू माइनस पी इम्प्लेटे अल्फा इज इक्वल टू पाइल माइनस पी बाय थ्री ये पाइल के पाइल शुभ माइनस पी बाय तेणु माइनस इंटु माइनस पी तेणु माइनस पी इज इक्वल टू आम के प्लस पी पाइज बुझिपाल तो तेणुक पाइले के माइनस इंटु माइनस पी बाय ना तेणु पी जगह जी माइनस पी तेणु माइनस इंटु माइनस पी बाय वन इक्वल टू पी बाय थ्री पाइल तापर अल्फा बीटा इज्क्वाल टू के सी बाय तेणुक्यू बाय वन
इम्प्लाई दैट पहले कहते हैं ना अल्फा इंटू टू अल्फा इज इक्वल टू क्यू, इम्प्लाई दैट टू अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू कहते पहले क्यू, पहले अल्फा जगह हम कहते पाई थी पी बाई थ्री, तेना टू इंटू पी बाई थ्री होल स्क्वायर इज इक्वल टू क्यू, इम्प्लाई दैट टू इंटू कहते हो पी स्क्वायर बाय नाइन इज इक्वल टू क्यू, इम्प्लाई दैट टू पी स्क्वायर इज इक्वल टू कहते पहले नाइन क्यू है ये कहते हैं प्रूव करने तेनालीराम पाइल इज इक्वल टू प्रूफ बुझेगा मुझे करके नौ तुम खातार से नि जहाँ तुमको सुविधा हो तो थैंक यू तो आज ये था नेक्स्ट क्लास में पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखा तो तुमको जब भिडियोटा भल लगुच तेज तुम कौन करो ना सांग सहित सेयार कर लाइक कर एवं जो तुम सब्सक्राइब बटन अच्छी क्लिक कर जहाँ कौन हम आम जो नुआ भिडियो जहाँ जीव तो तुम पाक नोटिफिकेसन जापर एवं पाठ कौन हुए ना बांटिले बढ़े है तुम सांग सहित जी सेयार कर तुम फायदा है तुम सांग किसी फायदा है।